हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल बेस्ट में। तो दोस्तों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप ऑनलाइन पब्स कैसे ऑर्डर कर सकते हैं। वैसे तो ये ऑनलाइन पब्स ऑर्डर करना अब बैन हो चुका है, लेकिन आप अभी भी ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी कैश ऑन पे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं आपको कुछ बता दूँ कि डॉग्स हमारे बहुत ही फेवरेट्स पप पेट्स होते हैं। हम उन्हें पालते हैं, अपने घर की सुरक्षा के लिए पालते हैं और दिखाने के लिए पालते हैं। वैसे पप्स बहुत ज़्यादा क्यूट होते हैं। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप ऑनलाइन कैसे ऑर्डर करें, वो भी कैश ऑन पे के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं आ चुका हूँ अपनी होम स्क्रीन पे। तो दोस्तों, आपको एक डाउनलोड करना है ऐप जिसका नाम है क्विकर। आप जानते हैं, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। अगर आप पहले से ही क्विकर चलाते हैं तो आपको तो पता ही होगा लॉगिन करना है। फिर यहाँ पे आपको लॉगिन करने के बाद अपना एड्रेस डाल देना है पिन के साथ। तो आप अपना पिन डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं से सर्च करता हूँ डॉग्स। यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपको हर तरह के पपेट्स मिल जाएंगे देखने में। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से। मेरे को ये वाला जो पपेट्स आप देख रहे हैं पप, बहुत ही क्यूट लग रहा है, बहुत ही क्यूट है ये। मैंने इससे कांटेक्ट करा था, लेकिन चैट पे और कॉल पे आप इसके कर सकते हैं। इसमें एक ख़ास बात है कि आप इसमें कॉल कर सकते हैं डायरेक्ट, और चैट का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। तो मैंने जब इसे कॉल करा था तो इन्होंने उठाया नहीं, और चैट करा था तो इन्होंने देखा नहीं। लेकिन हाँ, इनकी बाद में मिस कॉल आई थी तो मेरी कुछ बात हुई। तो लेकिन मैंने ऑर्डर नहीं किया क्योंकि मेरे पास पैसे कम पड़ रहे थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ हैं इनके पपेट्स के। यहाँ पे आपको नीचे दिख रहे होंगे कॉल एंड चैट्स का, और डिस्क्रिप्शन और डिटेल्स भी आपको दिख जाएंगी। तो आप यहाँ से कॉल करके आप ऑर्डर कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। वो आपके घर पे आके डिलीवरी करके जाएगा, और कैश ऑन पे के साथ। दोस्तों, आप पपेट्स के साथ साथ कैट्स भी मंगा सकते हैं और अदर एनिमल भी मंगा सकते हैं। और छोटे मोटे, ज़्यादा बड़े भी नहीं, बस छोटे मोटे डॉग्स, कैट, रैट, अदर स्मॉल चीज़ें। लेकिन इसमें एक और चीज़ है कि पपेट्स आपको बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। रॉटवेलर, जर्मन शेफर्ड, पोमेरियन, अदर क्यूट पपी यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। ये देखिए, जर्मन शेफर्ड के बच्चे, कई सारे पपेट्स। और एक और खास बात, यहाँ पे आपको नंबर कॉन्टैक्ट इमेज के ऊपर ही दिखने लगेगा। ये देखिए पोमेरियन, आपको इसके जो नंबर दिख रहा है आप उस पर कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। और मेरे को ये वाला पपेट्स बहुत अच्छा लगा।